हेलो दोस्तों, मैं हूँ छोटा भीम और आज मैं वृंदावन में आया हूँ महाराज जी से मिलने। मैं चाहता हूँ कि सभी बच्चे मेरे संग मिलकर कहें। आप सब भी कहिए राधे राधे। दोस्तों, मैं हूँ टीटू। हर जवाब का सवाल हूँ, मचाता बवाल हूँ, राधे राधे कह के करता कमाल हूँ। महाराज जी, मैं श्री जी से कैसे मिल सकती हूँ? बताइए बताइए। राधा राधा नाम जप करके। महाराज जी, मैं हूँ डोरेमोन और मैं आपके सामने कहना चाहता हूँ राधा राधा। राधा महाराज जी, एक विनती करूँ, आप अपनी आंखें बंद कीजिए।